हेलो एवरीवन। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने लैपटॉप का हार्ड डिस्क रिप्लेस कर सकते हैं। सबसे पहले हम अपने लैपटॉप का जो बैटरी है उसको रिमूव कर देंगे। अब स्क्रू से इस कवर को भी रिमूव कर देंगे। ऊपर वाला आपका रैम है और जो नीचे शो हो रहा है ये आपकी हार्ड डिस्क है। अब धीरे से हमें इसे अनप्लग करना होगा लैपटॉप की वायर से। तो जो हमारा हार्ड डिस्क होता है वो प्रोटेक्शन कवर से कवर हुआ होता है ताकि हमारा जो हार्ड डिस्क है वो प्रोटेक्ट रहे। तो हमें इस प्रोटेक्शन कवर को रिमूव करना है। अब आपका जो हार्ड डिस्क है वो रिमूव हो चुका है। अब आपको न्यू हार्ड डिस्क लेनी है और उस पर प्रोटेक्शन कवर लगाना है। हार्ड डिस्क के दोनों एंड में हम ये रबर प्रोटेक्शन लगाएंगे। अब हम इसको लैपटॉप के वायर के साथ प्लग कर देंगे। कनेक्ट करते वक्त दोनों के स्लॉट्स दिखने ज़रूरी हैं। अगर आपने इसको सही से प्लग इन नहीं किया तो हो सकता है कि इनकी पिन टूट जाए और हार्ड डिस्क कनेक्ट ना हो। अच्छे से फिट करने के बाद लैपटॉप के कवर को हम लगा देंगे और बैटरी को भी फिट कर देंगे। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।